बारिश के बाद जब मिट्टी से खुशबू उठी, मुझे लगा जैसे कोई पुराना मौसम मेरे पास लौट आया हो। आसमां साफ था, सड़कें भी धुल चुकी थीं, बस मेरे भीतर एक धुंध बाकी थी। मैं उस पुराने पुल पर गया जहां से नदी दो शहरों को अलग करती है। पानी बहुत तेज था, किनारे बिल्कुल शांत। मैंने सोचा, क्या दो लोग भी नदी की तरह हो सकते हैं, एक ही रास्ते से निकलकर दो अलग दिशाओं में बह जाएं। तेरे जाने के बाद मैंने अपने जूतों की आवाज पहचानना सीख लिया। पहले कदमों के साथ तेरी आवाज चलती थी, अब सिर्फ खामोशी है। हर कदम बताता है कि मैं आगे बढ़ रहा हूँ, मगर दिल अब भी वहीं खड़ा है। एक पेड़ के नीचे मुझे एक टूटी हुई चूड़ी मिली, मैं उसे उठाकर बहुत देर तक देखता रहा। न जाने किसकी थी, न जाने कब टूटी थी, मगर उसके छोटे से टुकड़े में मुझे अपनी पूरी कहानी दिखाई दी। शाम को आसमान पर लालिमा थी। मैंने जेब से एक कागज निकाला और उस पर लिखा, तू जहां भी हो खुश रहना। इतना लिखकर मैंने कागज मोड़ा नहीं, उसे नदी में रख दिया। पानी ने शब्दों को धीरे धीरे भिगोया, स्याही फैल गई और मेरी दुआ पानी का हिस्सा बन गई। रात में घर लौटा तो कमरा वैसा ही था, कुर्सी, किताबें, दीवार की घड़ी, खिड़की के पास पौधा। मगर आज पहली बार इन चीजों ने मुझे उदास नहीं किया। शायद दर्द एक दिन अचानक नहीं जाता, वो रोज थोड़ा थोड़ा अपना सामान समेटता है, और एक सुबह हमें पता चलता है कि कमरे में काफी जगह बची है। मैंने आज एक नई धुन लिखी, उसमें तेरे नाम का एक भी अक्षर नहीं था। फिर भी जब उसे गाया मेरी आंखें नम हो गई, क्योंकि प्रेम को नाम की जरूरत नहीं होती। वो सांसों में रहता है, स्वरों में रहता है, कभी कभी खामोशी में भी रहता है। अगर कभी तू इसी शहर में लौटे और बारिश के बाद मिट्टी की वही खुशबू महसूस करे, तो कुछ पल आंखें बंद कर लेना। शायद तुझे कुछ सुनाई न दे, मगर कहीं बहुत दूर एक पुराना गीत तेरे नाम के बिना भी तुझे याद कर रहा होगा। और मैं अब नदी की तरह बहना सीख रहा हूँ। पीछे मुड़कर हर किनारे को छूना जरूरी नहीं, कुछ किनारे सिर्फ इसलिए होते हैं कि उनसे विदा लेना सिखा जाए। तेरी मोहब्बत मेरे पास नहीं रही, मगर उसने मुझे एक चीज दे दी, अपने टूटने की आवाज सुनने का साहस। अब उसी आवाज से मैं अपना नया गीत बनाऊं।